नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल A to Z रिपेयरिंग में। दोस्तों ये हमारे पास FND का होम थिएटर है और इसका मॉडल देख रहे हैं F203G है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है कि जब मैं इसको ऑक्स पिन से मोबाइल से कनेक्ट करके बजाता हूँ तो 5 मिनट जो है प्रॉपर बजता है। इसके बाद में जो है इसमें बहुत ही अलग तरह का जो है सनसनाहट आने लगता है स्पीकर से, और वॉल्यूम भी जो है धीरे धीरे कम हो जाता है, और कभी ऐसा होता है कि स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आता है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और बगल में जो बेल का आइकन दिख रहा है उसे प्रेस कर और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर ले, ताकि जब भी हम कोई वीडियो डाले तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे सबसे पहले। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको दिखा नहीं सकता हूं, क्योंकि मेरे पास एक्स्ट्रा मोबाइल नहीं इसको बजाने के लिए, और इसमें जो है USB सॉकेट भी नहीं है और ब्लूटूथ भी कनेक्ट नहीं होता है, यानी कि ब्लूटूथ और USB का फंक्शन नहीं है, सिर्फ ऑक्स पिन से ये होम थिएटर बजता है। एक मोबाइल है जिससे मैं वीडियो को शूट कर रहा हूँ। तो आप मेरे चैनल पे ट्रस्ट करते हो तो ये वीडियो आप देख सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो मैं डायरेक्ट इसका फॉल्ट फाइंडिंग करके आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो इसका जो पीछे का जो स्क्रू है इसको मैं खोल लिया हूं, और इसका यहाँ का जो स्पीकर सॉकेट है ये डैमेज है, तो इससे 2 तार जो है सोल्डिंग करके निकाला गया है। तो देख सकते हैं हमारे पास एक स्पीकर है जो कि इससे मैं इस तरह से कुछ कनेक्ट किया हूं, स्पीकर कनेक्शन, और ये हमारा ऑक्स का पिन है, ठीक है। बाकी इसमें USB पिन कहीं भी नहीं लगता है, यानी कि चिप से इसको बजाना चाहेंगे तो ये चिप से बजाने का फंक्शन नहीं है इसमें, और ना ही ब्लूटूथ, तो सिर्फ ऑक्स पिन से। तो इसीलिए मैं आपको चेक करके नहीं दिखा रहा हूँ। तो इसका फॉल्ट कैसे ढूंढना है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं इसमें लाइन दे लेता हूँ। तो दोस्तों इसमें मैं लाइन दे चुका हूँ, और लाइन देने के बाद में आपको ये चेक करना है कि फॉल्ट जो है कहाँ से है। यानी कि जो इसमें 2 IC लगा हुआ है, देख सकते हैं, एक यहाँ पे IC लगा हुआ है ये, और एक यहाँ पे जो कि दिखा दे रहा हूँ मैं आपको। ये IC है वो TDA 2030 है, और ये IC का नंबर जो ये हीटसिंक खोल करके देखना होगा। तो ये दोनों IC में कौन सा IC का फॉल्ट है ये आपको जानने के लिए आपको क्या करना है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें 2 वॉल्यूम लगा हुआ है, एक बास के लिए है और एक जो है आगे जो है वो स्पीकर के लिए है, ठीक है, ये वाला। तो आपको ये जानना है कि ये जो प्रॉब्लम आ रहा है वो स्पीकर से आ रहा है कि बूफर से आ रहा है, यानी कि जो साउंड कम हो जा रहा है। तो मैं चेक कर लिया, तो उसको चेक करने के लिए मैं क्या किया, एक बार बास का जो है वॉल्यूम को कम किया और स्पीकर का वॉल्यूम को बढ़ाया। तो इससे क्या हुआ कि जब मैं बास का वॉल्यूम कम किया और स्पीकर का बढ़ाने के बाद में 5 मिनट के बाद में दोबारा से जो है साउंड में जो है उसी तरह का गड़बड़ी हो गया। और जब मैं स्पीकर का वॉल्यूम को जो है कम कर दिया, यानी कि म्यूट कर दिया, और बास को जब मैं ओपन किया, इसको खोल दिया, तो हमारा ये स्पीकर जो है वो बिल्कुल ठीक बज रहा था। यानी कि जो फॉल्ट था वो स्पीकर वाला IC में है, ठीक है। यानी कि जो बाहर जो स्पीकर लगा हुआ होता है उसी का आवाज़ जो कम हो रहा था, और इसका आवाज़ जो है ठीक हो रहा था। मैं चेक कर लिया था, ठीक है, तभी ये वीडियो बना रहा हूँ। तो ये दोनों IC में आपको कैसे जानना है कि ये IC स्पीकर का है या ये IC स्पीकर का है, यानी कि दोनों IC में कौन सा IC जो है बूफर और कौन सा स्पीकर के लिए, ठीक है। तो ये अंदर से जो हमारा कनेक्शन आया हुआ है, जैसा कि देख सकते हैं रेड और ब्लैक वायर, तो ये हमारा बूफर से आया हुआ है। तो बूफर का कनेक्शन यहाँ पे है। तो ये पिन को आपको ट्रेस करना है कि ये कनेक्शन जो है कौन सा IC से आया हुआ है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ अभी ट्रेस करके। तो ये स्पीकर जैक पर देख सकते हैं एक ग्राउंड से गया हुआ कनेक्शन और एक ये वाला पिन से। तो ये पिन को जो है हम ट्रेस करते हैं, तो ये प्रिंट जो हमारा यहाँ पे आया हुआ है, और यहाँ से एक रेजिस्टेंस लग के यहाँ आया हुआ है, और ये कंडेंसर पर गया है, ठीक है। और दोबारा बैक जाते हैं तो इधर से हमारा ये प्रिंट इधर आया हुआ है, और ये हमारा इस IC से आया हुआ है TDA 2030 से, ठीक है। तो हमारा बॉक्स तो ठीक बज रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ये TDA 2030 IC का फॉल्ट नहीं है। और स्पीकर का कनेक्शन को ट्रेस करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं स्पीकर का ये सॉकेट है, और ये सॉकेट से यहाँ पे आया हुआ है, एक हमारा ग्राउंड है ये वाला, और ये दोनों पिन ग्राउंड है, ठीक है, और 2 पॉइंट है स्पीकर का। तो ये दोनों पॉइंट को हम ट्रेस करते हैं कि ये कनेक्शन कहाँ से आया हुआ है। तो ये प्रिंट देख सकते हैं यहाँ आया हुआ है, और यहाँ से एक कंडेंसर लगा हुआ है, और ये कंडेंसर के द्वारा ये प्रिंट यहाँ पे आया हुआ है, और यहाँ से एक रेजिस्टेंस लग करके यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है। ये IC के इधर से गिनेंगे तो दूसरा नंबर पिन से। और अब ये प्रिंट को ट्रेस करते हैं, ये दूसरा चैनल स्पीकर का है, ठीक है। तो इसको ट्रेस करते हैं, ये प्रिंट यहाँ आया हुआ है, यहाँ से एक कंडेंसर लगा हुआ है, और ये प्रिंट जो इधर से आया हुआ है ये IC के इधर से दूसरा नंबर पिन पे। तो इस तरह से आपको पता चल गया कि ये दोनों स्पीकर जो है
ये आईसी से कनेक्ट है, ठीक है। ये आईसी से ये दोनों स्पीकर का कनेक्शन आउट हुआ है, तो ऐसे में ये आईसी का फॉल्ट है। तो ये आईसी जो है कौन सा है, अभी इसका जो हीटसिंक है खोलेंगे तो पता चलेगा। तो ये आईसी को बदलने के बाद में हमारा प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो चलिए ये आईसी को मैं चेंज कर लेता हूँ, इसके बाद आगे बताता हूँ। तो दोस्तों ये आईसी को मैं खोल लिया हूँ और अब जो है देखते हैं कि इसमें कौन सा नंबर है। तो देख सकते हैं KA2206 है। तो ये आईसी अभी हमारे पास नहीं है, तो देखते हैं मार्केट में अवेलेबल है कि नहीं। तो दोस्तों ये आईसी को 2-3 दुकान में पता करने के बाद में फाइनली एक दुकान में ये आईसी मिल चुका है, नया आईसी। और इसका नंबर देख सकते हैं, सेम नंबर है KA2206 भी, ये नया आईसी है। तो अभी मैं ये आईसी को इसमें लगाने वाला हूँ, आप वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। ये आईसी को लगाने के बाद में इसमें जो भी रिजल्ट होगा वो मैं आपको बताऊंगा। ये आईसी लगाने के बाद ये हमारा होम थिएटर का प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो भी मैं आपको बताऊंगा, और ये आईसी लगाने के बाद यदि इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो भी मैं आपको बताऊंगा। आप मेरे पे ट्रस्ट कीजिए, जो भी इसका रिजल्ट होगा वो मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए ये आईसी को लगा लेते हैं। और ये आईसी लगाने से पहले आपको ध्यान देना है कि ये आईसी पर जो कट है उसको मिला करके लगाना है। जैसा कि देख सकते हैं बोर्ड में भी जो है कट का निशान है यहाँ पे, तो ये कट का निशान को इस तरह से लगाना है। अगर इस तरह से पलट करके लगाएंगे तो आईसी ख़राब हो सकता है, काम नहीं करेगा। तो ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है आईसी लगाते समय। और ये हमारा ख़राब वाला आईसी है, देख सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे आईसी पर जो है थर्मल पेस्ट लगा लेता हूँ। थर्मल पेस्ट लगाने से क्या होता है कि आईसी जो है जल्दी ख़राब नहीं होता है, ये हीट को बर्दाश्त करता है। और थर्मल पेस्ट लगाएंगे तो आपको ध्यान देना कि बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, कि इधर ये पिन पे जो है ये थर्मल पेस्ट लग जाए, नहीं तो इससे जो है पिन शॉर्ट हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह इतना सा लगाना है। तो दोस्तों इसमें मैं आईसी लगा लिया हूं, और आईसी लगाने के बाद में इसमें लाइन भी दे चुका हूं होम थिएटर में। तो अभी इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पे इस तरह से हाथ रखने से हमारा बूफर में जो है ऑडियो आ रहा है, और इस तरह यहाँ पे स्पीकर में ऑडियो आ रहा है, ठीक है। तो अभी मैं मोबाइल में गाना बजा करके चेक कर लेता हूँ। अभी मैं आधा घंटा तक इसको यूज करने वाला हूँ, और जैसा रिजल्ट होगा वो मैं आपको बताऊँगा। तो दोस्तों होम थिएटर को भी मैंने आधे घंटा तक जो है गाना बजाया इसमें, पर कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं हुआ। और अब जो है फाइनली इसको मैं फिट कर लिया हूँ, देख सकते हैं। इसका पीछे का जो ढक्कन था उसको मैं लगा दिया हूँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।